अस्सलाम वालेकुम। देसी होम कुकिंग से मरीम शहजाद का सलाम हो। आज हम बनाने जा रहे हैं बालों के लिए बड़ा ही ज़बरदस्त सा ऑयल बनाएंगे। और ये ऑयल जो है हम घर में आपको बनाना बताएंगे कि ये हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। हमारे बालों को लंबा करता है, बालों में जो गंजपन आ जाता है उसके लिए ये जो ऑयल है बहुत ही ज़बरदस्त है। बालों में शाइन लेकर आता है और बालों की तमाम प्रॉब्लम जो है उनको सॉल्व करता है। तो चले ऑयल बनाते हैं। यहाँ पर हमारे पास मस्टर्ड ऑयल है, ये हमने 1 कप लेना है। ये जितना भी आप बनाना चाहें उतना आप लीजिएगा। यहाँ पर हम आपको थोड़ा सा डेमो करके बताएंगे कि इसको किस तरह तैयार करना है। तो यहाँ पर ये देखिए हमारे पास ड्राई आंवला है। हमने आंवला लिए और इनके हमने ये देखिए ऊपर से काट के इनको 1 दिन के लिए ड्राई कर लिया। अगर फ्रेश भी हो आपके पास तो वो भी बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन हमारे पास ये ड्राई हैं। साथ ही हमारे पास कड़ी पत्ता है, आप देख सकते हैं कड़ी पत्ता हमने लिया है यहाँ पर। साथ ही हमारे पास लहसुन जो है ये इसके जवे हैं हमारे पास 3 से 4 जो हैं वो आपने लेने हैं। ज़्यादा अगर आपने बनाना हो तो ज़्यादा लीजिएगा, 2 से 3 टेबलस्पून जो है वो आपको चाहिए होंगे। साथ ही हमारे पास अदरक है, अगर आपके पास साबुत हो तो आप उसका जो टुकड़ा है एक बड़ा वाला पीस वो आप इसमें डाल सकते हैं। लेकिन हमारे पास ये देखें दोनों चीज़ें फ्रीज़ की हुई थी, तो इसका हम पहले पानी ड्राई करेंगे और फिर हम ऑयल बनाने के लिए इसको इस्तेमाल करेंगे। 1-1 टेबलस्पून जो है वो हमने लहसुन और अदरक का लिया है। इससे जो बाल हैं हमारे बड़े ही ज़बरदस्त से हो जाते हैं। बालों का गंजपन जो है ये लहसुन का और अदरक का जो रस है ये हमारे बालों की ग्रोथ के लिए बड़ा ही ज़बरदस्त है। आंवला जो है बालों के लिए बहुत ही अच्छा है, बालों को लंबा करता है और बालों की तमाम जो प्रॉब्लम्स हैं उनको हल करता है। कड़ी पत्ता जो है ये भी हमारे बालों को लंबा करता है। तो चले मस्टर्ड ऑयल जो है ये तो होता ही हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। तो चले ऑयल बनाने की तैयारी करते हैं। सबसे पहले हम इनका पानी जो है थोड़ा सा ड्राई करेंगे, फिर इसमें ऑयल डालेंगे। पैन को हमने गर्म होने रख दिया है। अब यहाँ पर हमने पैन में डाल दिया, पैन को हमने गर्म कर लिया है। थोड़ी देर हम इनको गर्म करेंगे ताकि इनका जो पानी है वो थोड़ा ड्राई हो जाए, ताकि जब हम इनको ऑयल में डालें तो ये जो छींटे निकलती हैं ये निकलना बंद हो। अगर आपके पास फ्रेश हो तो आपको इस तरह करने की ज़रूरत नहीं है। आप ऑयल डालेंगे और उसके बाद आप इन सब चीज़ों को जो है वो डाल देंगे। ये देखें अभी 1 मिनट के लिए हम और इनको ड्राई करते हैं। अब यहाँ पर देखें जो मस्टर्ड ऑयल था ये हम इसमें 1/2 कप डाल देंगे। ज़्यादा आपने करना हो तो आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से 4 से 5 टेबलस्पून जो है वो आपने लहसुन और अदरक के लेने हैं। आपने साबुत अगर होंगे तो आप जो है 1-1 जो पीस है वो आप डाल दीजिएगा लहसुन का। अगर आप साबुत लहसुन का पीस जो है वो भी डाल देंगे तो वो भी अच्छा है, बगैर छिले हुए आप छिलके के साथ भी इसको डाल सकते हैं। अब हमने ये देखे आंवला और कड़ी पत्ता जो लिया था ये अब हम इसमें डाल देंगे। अब हमने करना क्या है, इन सब चीज़ों को हमने इस ऑयल में जलाना है। जब ये बिल्कुल जल जाए तो हमारा जो ऑयल है ज़बरदस्त सा ये हमारा तैयार हो जाएगा बालों के लिए। तो चलें थोड़ी सी आंच को तेज़ करते हैं। अभी हमने बहुत स्लो की हुई थी क्योंकि हमने इनका पानी ड्राई करना था लहसुन और अदरक का। अब ये देखें, अब आप ये बहुत तेज़ ऑयल जो आंच है वो आपने नहीं करनी। ये देखिए आहिस्ता आहिस्ता जो है ये जलने लग जाएंगे और इनका तमाम जो असर है ये हमारे ऑयल में चला जाएगा और हमारा होममेड सा ज़बरदस्त सा खालिस ऑयल जो है ये हमारा घर में तैयार हो जाएगा। बाज़ार से आपको अदरक का लहसुन का जो ऑयल है ये भी आपको मिल जाएगा, आंवले का भी मिल जाएगा आपको, लेकिन हम आपको घर में बनाना बता रहे हैं कि आप इसको घर में किस तरह तैयार कर सकते हैं। क्वांटिटी भी ज़्यादा होगी अगर आप इसको घर में तैयार करेंगे। और सबसे अच्छी बात है कि आप खुद तैयार करेंगे, खालिस अपने सामने आप तैयार करेंगे, कोई केमिकल इसमें नहीं होगा। तो ये बालों के मसले जो हैं वो जल्दी हल करेगा हमारे। इससे बालों की जो ड्राइनेस है वो भी ख़त्म होती है और हमारे बाल जो रूखे बेजान हो जाते हैं, बिल्कुल घास की तरह जो बालों की शक्ल हो जाती है, उससे भी ये बाल जो है उनको भी ये ठीक करेगा। ये देखें ज़बरदस्त सा होममेड ऑयल हमारा तैयार हो रहा है। अभी अच्छे तरीके से हमने इनको जलाना है।
अगर आप इस ऑयल को ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आंवले जो है आपको हाफ़ कप लेना होगा, और कड़ी पत्ता जो है ये भी आपको हाफ़ कप जो है वही लेना होगा, और 1 से 2 कप जो है आप मस्टर्ड ऑयल के कर सकती हैं, ज़्यादा भी कर सकती हैं आप। ये देखें, और ये ऑयल आपका बहुत अरसे तक आपके यूज़ में रहेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। 1 दिन के लिए आपने इसको धूप में रखना है, तो ये आपका ऑयल जो है बहुत ही ज़बरदस्त सा तैयार होगा। अब यहाँ पर देखें, बहुत अच्छे तरीके से हमने इन सब चीज़ों को जला देना है जब तक कि ये बिल्कुल काली नहीं हो जाती। यहाँ पर चलते चलते एक और बात आपको बताते चले कि कुछ लोगों को मस्टर्ड ऑयल जो है वो पसंद नहीं होता, तो जो भी आपको ऑयल पसंद हो, जैसे कि कोकोनट ऑयल है, ऑलिव ऑयल है, जो भी आपको पसंद हो, आप उस ऑयल में ये चीज़ें डालकर आप जो ऑयल है ये बना सकती हैं। मस्टर्ड ऑयल क्योंकि हर जगह मिल जाता है तो इसलिए हमने मस्टर्ड ऑयल का इंतखाब किया, लेकिन अगर आपको जो भी ऑयल आपको पसंद हो उसी में ही आप ये सब जो रेमेडी हमने आपको बताई है ये आप कर सकते हैं। ये देखें, काफ़ी हद तक चीज़ें जो हैं वो जल गई हैं इसमें। कुछ देर के लिए हम और इसको बनाएंगे। यहाँ पर ऑयल की बहुत ही ज़बरदस्त अच्छी जो खुशबू है वो आ रही है, क्योंकि हमने इसमें बालों की तमाम वो चीज़ें डाली जो हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। हमने इसमें लहसुन डाला, अदरक डाला, साथ ही हमने इसमें कड़ी पत्ता डाला, आंवला डाला, ड्राई आंवला हमने लिए थे, फ्रेश भी अगर आपको मिले तो वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। ये सब चीज़ें जो है हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। देखिए, सब चीज़ें हमने एक ही ऑयल में डाल के बना दी, और ये बहुत ही ज़बरदस्त सा ऑयल जो है हमारा तैयार हो रहा है। और हमने जो आपको चीज़ें बताई ये वो चीज़ें हैं जो हर घर में मौजूद होती हैं। लहसुन और अदरक जो है वो हमारे घर में बहुत ही अहमियत है, क्योंकि इससे हम घर के खानों में इस्तेमाल करते हैं। आंवला भी आसानी से मिल जाता है मार्केट से, कड़ी पत्ता भी। ये देखिए, ऐसी कोई चीज़ हमने इसमें नहीं डाली जो आपको मिल नहीं सके। मस्टर्ड ऑयल जो है ये भी घर में मौजूद होता है। अब यहाँ पर देखें, तमाम जो चीज़ें थी वो जल गई हैं। ऑयल बहुत ही ज़्यादा गर्म है। चूल्हा हमने बंद कर दिया है, और जब तक ये ठंडा होगा ये तमाम चीज़ें जो हैं इसमें मज़ीद जो हैं ये जल जाएंगी। अभी आपने इसको किसी भी बॉटल में नहीं डालना, क्योंकि ऑयल बहुत ही गर्म है। अब हमने करना क्या है, अब हमने इस ऑयल को छान लेना है। ऑयल को छान के छन्नी की मदद से आप किसी भी शीशे की जो बॉटल है उसमें आपने इसको रख लेना है। अब बारी आती है कि आपने इसको यूज़ किस तरह करना है। जब आपने इसको छान लिया, इसको बोतल में बंद कर लिया आपने, तो आपने इसको अपने बालों की जो है रूट्स पे अच्छे तरीके से लगाना है, किसी कॉटन की मदद से या हाथों की मदद से। अगर स्प्रे बॉटल में आपने डाला है तो आपने स्प्रे करना है, बालों को अच्छे तरीके से रूट्स पे आपने इसको लगा लेना है। उसके बाद अपने बाकी बालों पर लगाने के बाद आप जो है तकरीबन 1.5 से 2 घंटे जो है आप बालों को रखें, या अगर आप रात को लगाना चाहती हैं तो आप रात को भी लगा सकती हैं। सुबह उठ के आप अपने बालों को वॉश कर लीजिए। ये ऑयल जो है होममेड बहुत ही ज़बरदस्त है, हमारे बालों के तमाम मसलों को हल करता है। बहुत सी बहनों ने रिक्वेस्ट की थी कि हमें बालों के जो मसले हैं मुख्तलिफ, उनका हमें ऑयल बनाना बताएं। आज हमने उनकी जो रिक्वेस्ट थी वो हमने पूरी कर दी। उम्मीद है आपको ये रेमेडी पसंद आएगी। आप इसको ज़रूर यूज़ कीजिएगा। हमारे पेज को शेयर कीजिएगा, यूट्यूब पे फॉलो कीजिएगा, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वहाँ पर जो आइकॉन है बेल का, वहाँ उसको क्लिक कीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो जो है वो आप तक सबसे पहले पहुँचे। दुआ में याद रखिएगा, इसको छान के रख लीजिएगा। ऑयल आपके बहुत अरसे तक काम आएगा। अल्लाह हाफिज़।